हाय फ्रेंड्स, मैं आर्य जायसवाल आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ। दुनिया के 10 सबसे महंगे एरोप्लेन का। जी हाँ, दुनिया के सबसे वर्ल्ड्स टॉप मोस्ट एक्सपेंसिव एरोप्लेन्स। पहला है बोइंग 747। इसकी कीमत 153 मिलियन है। ये यूएस आर्मी के पास है। 9th 400 कस्टम्स 220 मिलियन, ये भी यूएस आर्मी के पास है। 8th E-20 एडवांस हॉक $232, ये कनाडा के पास है। 7th बोइंग 747-300, इसकी कीमत है 233 मिलियंस, जो कि यूएस आर्मी के पास है। P-82 पोसेडियम, इसकी कीमत है $290 मिलियन, और ये भी यूएस के पास है। C-17 ग्लोब मास्टर 3rd, जिसकी कीमत थी 28 मिलियन से, ये भी कनाडा के पास है। F-22 पेप्टोर, इसकी कीमत थी 50 मिलियन से, जो कि लंदन के पास है। एयरबस 4340 300 मिलियन, इसकी कीमत है 300 मिलियन से लेके 500 मिलियन तक, जो कि रशिया के पास है। और सेकेंड A380 कस्टम्स, ये दुनिया की पहली सबसे महंगी कॉमर्शियल प्लेन है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये दुनिया की दूसरी सबसे महंगी कॉमर्शियल प्लेन है, जिसकी कीमत 500 मिलियन से लेकर 1000 मिलियन से तक है। और दुनिया की सबसे महंगी प्लेन B-2 स्पिरिट स्टेल्थ बॉम्बर। जी हाँ, B-2 स्टेल्थ बॉम्बर, जिसकी कीमत 2.1 बिलियंस है। अगर फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं आपसे यही चाहता हूँ।